मनीष देख, मुझे ना भाई की गाड़ी की चाबी मिल गई है। ये कहाँ से ले आई तू? अरे उसके रूम में बेड के पास ही रखी थी। पागल है क्या? उसको पता लग गया तुम्हारे का वो? अरे वो तो बाहर गया हुआ है, वैसे भी अपनी गाड़ी ना हाथ तक नहीं लगाने देता। आज से मैं उसकी गाड़ी चला के रहूंगी। अरे यार चल आजा, स्टार्ट करते हैं गाड़ी। तेरे को चलानी तो आती है ना? अरे हाँ हाँ, चलाना आता है क्या भाई? आगे तो जा ही नहीं सकती गाड़ी। हाँ मेरे को ही चलानी पड़ेगी ना, इसको रिवर्स होता मैं कुछ। अच्छा, मेरे को बोला था ना उस दिन, आज तो मैं गाड़ी रिवर्स भी करूंगी और भगाऊंगी भी। अरे क्या बोल रही है? नहीं आती तो रहने देना। अरे आती है, तू बस पीछे देख कहीं ठुक ना जाए। हे प्रभु, हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? बस बस बस, बच गए। देखा, कर ली ना रिवर्स। अब गाड़ी बाहर ले जाकर भगाऊंगी। ये पिटवाएगी भाई से।